हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आज हम बात करेंगे मोंटा एलसी टैबलेट के बारे में, जो आती है सिप्ला फार्मा की तरफ से। इसमें 2 ताकतवर दवाई होती हैं, मोंटेलिकास और लिवोसिट्राजिन। ये दवा एलर्जी से जुड़ी दिक्कतों में जैसे नाक बहना, छींक आना, आंखों में पानी आना और सांस की हल्की तकलीफ में काफी असरदार है। मोंटेर एलसी एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है जिसे अक्सर रात को खाना खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। इसकी कीमत यानी MRP लगभग 407 रुपये और एक स्ट्रिप में 15 टैबलेट है। लेकिन ध्यान रखें, इसे सिर्फ डॉक्टर की सलाह से लें। और हाँ, ऐसी हेल्थ जानकारी के लिए चैनल NS फार्मेसी को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।